काही होते तो हटके
देखो गाइस फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं। यहाँ देखो गाइस कितने सारा फॉग। अरे यार आज फॉग हो गया ना, फॉग नहीं होता भाई बड़ा जहर व्यू आता। और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में बहुत ऊंचे, पूरा कोहरा ही कोहरा, चारों तरफ कोहरा ही कोहरा है बस। बहुत ऊपर है। जो इस पे आया